पाने वाले भारतीय तोते मानी ने पेशगोई की थी कि रवां बरस क्रिकेट वर्ल्ड कप का फातेह पाकिस्तान होगा। तोते ने 3 बार फाल निकाली और तीनों मरतबा पाकिस्तान का ही सब्ज हिलाली परचम निकला। गैर मुल्की खबर रसा इदारे के मुताबिक तोते को भारतीय इंतहा पसंद जमात शिव सेना के कारकुनों ने मारा है और बाज़ इत्तलात ये है कि मानी के 70 साला मालिक मोनी यापिन ने शिव सेना के खौफ से इसे मार दिया। इस वाक़े को भारतीय मीडिया ने ज्यादा अहमियत नहीं दी। जोगी जोगी ओ जोगी, आग में मेरे लिखा है, एक दिन मैं राजा बनूंगा तेरा ही तोता।